मेरा नाम मोहम्मद आज़म है। आपका लोगों का शुक्रिया मेरे चैनल से जुड़ने के लिए। आज मैं पहली बार आपके लिए कैमरे के सामने आया हूं। आज मैं जो टॉपिक लाया हूं उसको कई लोगों ने मुझसे डिमांड करी थी। एक कॉमन COPD, जिसे कॉमनली ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ कहा जाता है, या ब्रोंकियल अस्थमा भी आप ले लो, और श्वास कृच्छता आयुर्वेद में इसे लिया जाता है। श्वास कृच्छता किसी भी वजह से हो सकती है। अगर आप सांस के लिए बहुत सारी मेडिसिन दवाइयाँ लेकर थक चुके हैं तो एक बार आप इस फार्मूले को आजमाएं। मैं आपसे वादा करता हूँ इससे आपको ज़रूर आराम मिलेगा, क्योंकि कई लोगों पर मैंने ये फार्मूला आजमाया है और जिससे उन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो अगर जो आपको सांस लेने की दिक्कत जैसे बच्चों को बचपन से भी होती है तो वो भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। कुछ लोगों को एलर्जिक खांसी है, नहीं जा रही है, मेडिसिन ले लेके थक चुके हैं। किसी को ब्रोंकाइटिस है, किसी को COPD है, तो किसी को हाइपरटेंशन की वजह से भी अगर सांस लेने में ब्रेथलेसनेस हो रही है, दिक्कत हो रही है सांस लेने में, तो वो इस फार्मूले को आजमाएं। बाकी मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आगे ही मैं ये चीज़ें आपको बताता रहूँगा। ठीक, तो इसके लिए अगर आपको सांस लेने में दिक्कत है, या खांसी है, या सूखी खांसी है, एलर्जिक खांसी है, किसी तरीके की भी खांसी है, या आपको दमा है, आप दमे का शिकार हैं, तो आप इस फार्मूले को आजमाएं। सबसे पहले हमें इसमें चाहिए सितोप्लादी चूर्ण, जो आराम से किसी भी मेडिकल पे मिल जाएगा। सितोप्लादी चूर्ण को हमें लेना है 120 ग्राम। ठीक है, इसके साथ हमें कुछ भस्में लेना है। कोशिश करें सितोप्लादी चूर्ण जो हो बैद्यनाथ या धूत पापेश्वर कंपनी का या डाबर का, इनमें से ही लें, क्योंकि और कंपनियों का रिज़ल्ट मैं नहीं कह सकता। और श्वास चिंतामणि रस लें, ये 2 ग्राम लें। और बाकी ये 10 टैबलेट की डिब्बी आती है एक, जिसकी कीमत लगभग बाज़ार में 300 से 300 साढ़े 300 रुपये है। अगर आपको ज़्यादा सीवियर कंडीशन है, सांस लेने में दिक्कत है, तो आप ये 2 डिब्बी भी डाल सकते हैं। बहुत छोटी छोटी गोलियां होती हैं। ठीक, श्वास चिंतामणि रस जो है धूत पापेश्वर कंपनी का या डाबर का लें। ठीक है, इसके साथ अभ्रक भस्म भी इन्हीं कंपनियों में से लें। टंकण भस्म, अभ्रक भस्म 10 ग्राम लेनी है, टंकण भस्म भी 10 ग्राम लेनी है, और स्वर्ण माक्षिक भस्म भी 10 ग्राम लेनी है। और मृग श्रृंग भस्म, जो हिरन के सींग की भस्म होती है, ये आराम से आपको व्यास कंपनी की मार्केट में भी मिल जाएगी, और ये सारा सामान ऑनलाइन भी अवेलेबल है, आप ला सकते हैं। अब आपने ये 100 ग्राम चूर्ण वो 120 ग्राम जो सितोप्लादी हमने चूर्ण लिया, उसमें ये सारी भस्में हम मिला देंगे। जो 120 और लगभग 40, ये तो लगभग हमारे पास 160 ग्राम की जो क्वांटिटी होगी, उसकी हम 60 पुड़ियाँ बना लेंगे, जिसमें से एक एक पुड़िया हमें सुबह शाम शहद के साथ चाटना है। अगर कोई डायबिटीज़ का मरीज़ है तो डायबिटीज़ का मरीज़ इसे शहद की जगह हल्का घी के साथ ले सकता है। ठीक, तो ये सुबह शाम हमें शहद के साथ चाटना है। इसी के साथ हमें लेना है कनकासव, जो बैद्यनाथ कंपनी का या डाबर का ही लें। मैं आगे भी बताता रहूँगा कि इन्हीं कंपनियों का रिज़ल्ट बेहतर है। तो आप कनकासव लें, जो 30 ml लेंगे, और इक्वल अमाउंट वाटर लेना है आपको, यानी 30 ml पानी और 30 ml ही कनकासव लेना है, और इन दोनों को मिक्स करके सुबह शाम लेना है। इसी के साथ कंटकारी अवले का इस्तेमाल करना है आपको, 1-1 चम्मच सुबह शाम। ठीक, इसको आप कम से कम 3 महीने लें, और आपका जो इसमें अगर पंप लेने की आदत आपको रोज़ है तो आपको पंप की आदत छूट जाएगी। और हाँ, अगर हाइपरटेंशन आपको साथ में होती है, उसकी वजह से ये दिक्कत होती है सांस लेने में, तो आप इस फार्मूले के साथ अश्वगंधा चूर्ण रात में 1 चम्मच दूध के साथ लें, जिससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और ये बाकी फार्मूला एज इट इज़ लेना है, ये कोई भी उम्र का बंदा ले सकता है। और बाकी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बस मैं आपसे विदा चाहूँगा। और मुझे बताएं कि आपको इसके लिए और कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए मुझसे। मैं आपसे अब हर संडे वीडियो देता रहूँगा। ठीक है।